إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم حضرات ابھی میں نے خطبہ مسنونہ کے بعد سورۃ البقرہ کی مشہور و معروف آیت آپ کے روبرو تلاوت کی ہے یہ بڑی خوشی اور مسرت کا موقع ہے کہ ایک دن کے وقفے سے ہم سب بإذن اللہ تعالی ماہ رمضان کا استقبال کرنے والے ہیں ماہ رمضان کی آمد پر ہر مومن اپنے دل میں خوشی محسوس کرتا ہے خوشی کا ایک احساس اپنے اندر پاتا ہے رمضان سر پہ کھڑا ہو اور کسی کے دل میں خوشی نہ ہو ایسے شخص کو چاہیے کہ فوراً وہ اپنے ایمان کا محاسبہ کرے اپنے ایمان کا حساب لے کہ کیا واقعی میرے دل میں ایمان ہے کہ رمضان ہمارے سامنے ہو اور اس کی آمد کا احساس بھی نہ ہو اور اس کی آمد پر خوشی بھی اگر انسان کو محسوس نہ ہو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ماہ رمضان کی آمد کی مناسبت سے حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو بشارت سناتے تھے خوشخبری سناتے تھے آپ فرماتے تھے اتاکم رمضان شہر مبارک فرض اللہ علیکم صیامہ آپ فرماتے تھے لوگو وہ دیکھو ماہ رمضان آ گیا ماہ رمضان آ گیا جو بڑا ہی مبارک مہینہ ہے برکتوں والا مہینہ ہے وہ اپنی برکتوں کے ساتھ ہم سب پر سایہ فگن ہو رہا ہے فرض اللہ علیکم صیامہ اللہ تبارک و تعالی نے اس مہینے کے روزے تم پر فرض کیے ہیں اس طرح پیارے نبی ماہ رمضان کی آمد پر خوشخبری سناتے ہوئے صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین سے مخاطب ہوا کرتے تھے اور یہ مہینہ جیسے ہی آتا ہے اور جیسے یہ مہینہ شروع ہوتا ہے زمین اور آسمان میں زمین سے لے کر آسمان تک کئی بڑی بڑی تبدیلیاں رونما ہوتی ہیں فتحت ابواب الجنہ وغلقت ابواب النار ماہ رمضان کی آمد کے ساتھ ہی جہنم کے سارے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں ماہ رمضان کی آمد کے ساتھ ہی جنت الفردوس کے سارے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور زمین پر ہوتا یہ ہے کہ سرکش شیاطین جنات جو انسانوں کو گمراہ کرنے کے در پہ ہیں اور انسانوں کو گمراہ کرنے کا مشن لے کے زمین پر حرکت و عمل میں مصروف ہیں اللہ رب العزت ان سرکش شیاطین کے اثر و نفوس کو کم کر دیتا ہے اور رب العالمین انہیں جکڑ دیتا ہے
तो आसमान में जन्नतुल फिरदौस के दरवाजे खुलें, जन जहन्नम के दरवाजे बंद हों, जमीन में शैतानी ताकतों को जकड़ दिया जाता है और इस दरमियान एक मुनादी ऐलान करता है। जब हिदायत के इंतजामात कर दिए गए, गुमराह करने वाली ताकतों के इख्तियारात महदूद कर दिए गए, तो उसके बाद एक मुनादी एक ऐलान करने वाला ऐलान करता है, आवाज देता है और कहता है, या बागी अल खैर अकबिल व या बागी अल शर अक्सर, ऐ नेक नेकी के चाहने वाले आगे बढ़ और ऐ बुराई करने वाले बस कर बस कर। वो महीना आ गया, वो सातें आ गईं, वो अय्याम आ गए, वो दिन आ गए, जो इन दिनों में न संभले वो कभी नहीं संभलेगा, जो इन दिनों में नसीहत हासिल ना करे वो कभी नसीहत हासिल नहीं करेगा, जो इन दिनों में तौबा ना करे वो कभी तौबा नहीं करेगा, जो इन दिनों इस्तिग़फ़ार ना करे वो कभी इस्तिग़फ़ार नहीं करेगा, जो इन दिनों बुराई से खुद को ना रोके वो उसके लिए बहुत मुश्किल है आम दिनों में बुराई से रुकना। इसीलिए मुनादी ऐलान करता है, फरिश्ता ऐलान करता है, या बागियल खैर अकबल, ऐ नेकी के चाहने वाले, ऐ खैर के चाहने वाले, ऐ भलाई के चाहने वाले, ऐ नेक इंसान आगे बढ़ आगे बढ़ और जन्नतुल फिरदौस की तरफ दौड़ में दुनिया अहले ईमान जो कंपटीशन कर रहे हैं उसमें अपना रोल तो भी अदा कर। वया बागी अशर अक्सर, ऐ गुनहगार रुक जा, ऐ सियाकार रुक जा, ऐ खताकार रुक जा। हजरात, रमजान का महीना हम सबको अल्लाह से करीब करने के लिए आता है, हम सबको अल्लाह से करीब करने के लिए आता है, हम में जो नेक हैं उन्हें और ज्यादा नेक बनाने के लिए आता है, हम में से जो गुनहगार हैं उन्हें तौबा व इस्तिग़फ़ार की दावत देने के लिए आता है, मुझे और आपको गुनाहों के धब्बों से धुलने के लिए और अल्लाह के फैजान रहमत में मुझे और आपको नहलाने के लिए आता है, जो रब से रूठे हुए हैं उन्हें रब से करीब करने और मनाने के लिए आता है, जो दीन से दूर है उन्हें दीन से करीब करने के लिए आता है, जो ईमान और अखलाको किरदार से आरी हैं उन्हें ईमान और अखलाको किरदार के जेवर से आरास्ता करने के लिए आता है, जो अमानत और दियानत का सबक नहीं पढ़े हैं उन्हें अमानत और दियानत का सबक पढ़ाने के लिए आता है, जो सिद्क़ो सफ़ा और सच्चाई का सबक भूले हुए हैं उन्हें सिद्क़ो सफ़ा और सच्चाई का सबक याद दिलाने के लिए माह रमज़ान आता है। हजरात, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस महीने में बहुत सारी चीज़ें रखे हैं, बहुत सारी खसूसियात से इस महीने को नवाजा है। ये महीना एक मौका है, एक महीना एक मौका है, कम से कम वक्त में ज़्यादा से ज़्यादा नेकियां कमाने का, कम से कम वक्त में ज़्यादा से ज़्यादा अजर व सवाब कमाने का। कि आप चाहते हो एक दिन की इबादत करें और वो एक दिन की इबादत सालों की इबादत के बराबर हो, आप चाहते हो एक घंटे की इबादत करें, एक घंटे की इबादत सालों की इबादत के बराबर हो, आप चाहते हो चंद मिनटों की इबादत करें, ये मिनटों की इबादत महीनों के बराबर हो, आप चाहते हो चंद लम्हों की इबादत करें, ये लम्हों की इबादत कई हफ्तों के बराबर हो, तो ये सआदत पूरे साल में कहीं नहीं मिलेगी, ये सआदत इसी महीने में मिलेगी, जब रब्बुल इज्जत ने इस महीने में लैलतुल कद्र की शक्ल में वो तोहफा इस उम्मत को अता किया कि जिसके सबब मेरी और आपकी सारे अहले ईमान की जो भी टूटी फूटी इबादतें हैं, लम्हों की इबादतें, सालों की इबादतें हैं, घंटों की इबादतें, महीनों की इबादतें हैं। लैलतुल कद्र खैरुम मिन अल्फ शहर, लैलतुल कद्र खैरुम मिन अल्फ शहर, जिसने 83 साल की उम्र न पाई पूरी जिंदगी के किसी एक लैलतुल कद्र की इबादत कर ले, उसने उम्र 20 साल की पाई हो, 25 साल की पाई हो, जितनी भी पाई हो, एक लैलतुल कद्र की इबादत 83 साल की इबादत के बराबर नहीं, उससे बेहतर। लैलतुल कद्र खैरुम मिन अल्फ शहर। और हज़रात, ये वो महीना है जिस महीने में बाज़ आमाल का अजर व सवाब बहुत दुगना कर दिया जाता है,
बाज नेकियों का अजर व सवाब कई गुना बढ़ा दिया जाता है। वैसे इल्मी एतबार से अहले इल्म के दरमियान एक इल्मी मसला है कि क्या माह रमज़ान में हर नेकी का अजर व सवाब बढ़ा दिया जाता है क्या? जैसे मशहूर है कि यहाँ नफिल का सवाब फ़र्ज के बराबर हो जाता है। इस सिलसिले में कोई मुस्तनद और सही हदीस तो नहीं है, लेकिन बाज़ आमाल के सिलसिले में सराहत के साथ हदीस मौजूद है। जैसे उम्रे की इबादत है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उम्रतुन फी रमज़ान तअदिलु हज्जतन मई, अल्लाहु अकबर। कहा कि माह रमज़ान में होने वाला उम्रा, माह रमज़ान का उम्रा मेरे साथ हज करने के बराबर है। गौर कीजिए, एक तो उम्रे का सवाब हज के बराबर, ये सआदत और ये फजीलत खुद कितनी अजीम है, और दूसरे प्यारे नबी के साथ हज करने के बराबर। तो नूर अला नूर, उम्रतुन फी रमज़ान तअदिलु हज्जतन मई, जिन्हें अल्लाह ने नवाजा है उन्हें चाहिए कि वो ज़रूर माह रमज़ान में उम्रा करने की कोशिश करें। इसी तरह से हजरात, गुनहगार बंदों के लिए इसका हर दिन, इसकी हर रात, इसका हर लम्हा बख्शिश की मसर्रतें लेके आता है, मगफिरत का पैगाम लेके आता है। यहाँ मगफिरत ही मगफिरत है इस महीने में, गुनाहों की बख्शिश कदम कदम पर होती है। बस गुनहगारों को हौसला करने की ज़रूरत है, अपनी ख़ताओं का एहसास करके, अपनी लग्जिशों का एहसास करके, अपनी कमियों का एहसास करके अल्लाह की जनाब में बस तौबा व इस्तग़फ़ार करने की ज़रूरत है। इसका रोज़ा हमें बख्शिश का मुस्तहिक बनाता है, इसका क़ियाम हमें अल्लाह की मग़फ़िरत का मुस्तहिक बनाता है। प्यारे नबी ने फरमाया मन सौम रमज़ान ईमानं व इहतिसाब गुफिर लहू मा तक़द्दम मिन ज़म्बिह ومن قام رمضان ايمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه ومن قام ليلة القدر ايمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه। आप फरमाते हैं जो ईमान के साथ अजर व सवाब की नियत के साथ माह रमज़ान के रोज़े रखे उसके पिछले गुनाह बख्श दिए जाते हैं, जो ईमान के साथ अजर व सवाब की नियत के साथ माह रमज़ान में तरावी का एहतमाम करे उसके पिछले गुनाह बख्श दिए जाते हैं, जो ईमान के साथ अजर व सवाब की नियत के साथ लैलतुल क़द्र का क़ियाम करे, लैलतुल क़द्र में तहज्जुद का एहतमाम करे, गुफिर लहू मा तक़द्दम मिन ज़म्बिही, उसके पिछले गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं, उसके पिछले गुनाह बख्श दिए जाते हैं। हज़रात, इस माह मुबारक में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मेरे लिए और आपके लिए, हम जैसे गुनहगार बंदों के लिए सिफारिश का सामान भी रखा है। इस महीने में इबादत कर लो और हश्र के लिए अपने लिए सिफारिश करने वाले आमाल तैयार कर लो। हश्र की अदालत में जब हमारी और आपकी नजात का मसला होगा, जन्नतुल फिरदौस एक तरफ, जहन्नम एक तरफ, हमारे गुनाह जहन्नम की तरफ हमें ढकेले जा रहे होंगे, तो इस वक्त जन्नतुल फिरदौस से हमें करीब करने वाले वाली चीज़ें, उसमें से हमारे वो आमाल हैं जो आमाल के रब्बुल इज़्ज़त के पास सिफारिशी बन के आते हैं और रब्बुल इज़्ज़त के पास हमारे हक में सिफारिश करते हैं, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस महीने में वो आमाल कमाने का मौका मेरे और आपके सामने रखा है। रोज़ा, भूखे रहते हैं अल्लाह की खातिर, प्यासे रहते हैं अल्लाह की खातिर, रोज़ा कल हश्र के मैदान में सिफारिशी बनकर आएगा, कहेगा रब्बी मना तो हो ताम व शराब, कहा परवरदिगारा ये वो बंदा है जिसने रोज़ा रखा था, मैंने इसे दिन में खाने पीने से बाज रखा था, फशफ्यानीफी, परवरदिगारा इस बंदे के हक में मेरी सिफारिश कबूल फरमा ले।
रोजा सिफारिशी बनकर आएगा, हमारी नजात का सामान बनेगा, रोजे की इबादत की सिफारिश अल्लाह के पास मकबूल होगी, रोजेदार माफ कर दिया जाएगा, बख्श दिया जाएगा, जिसके हक में जहन्नम वाजिब हो चुकी होगी रोजे की सिफारिश से वो जन्नतुल फिरदौस में दाखिल कर दिया जाएगा। एक और सिफारिशी आएगा, ये कौन है? ये वो तिलावत है, ये वो कुरान है जिसे माह रमजान में हम पढ़ते रहे, इसकी रातों में हम सुनते रहे इमाम के पीछे, या रातों में खुद घर में जाग कर पढ़ते रहे। कुरान आएगा, कहेगा रब्बी मनातुहुन्नौम बिल्लैल, रब्बी मनातुहुन्नौम बिल्लैल, परवरदिगारा मैं तेरा कलाम हूं, मैं तेरा कलाम हूं, ये जो बंदा है इस बंदे को मैंने दुनिया में रातों में सोने से बाज रखा था, जाग जाग कर मुझे पढ़ा करता था। फशफ्यानी फी, परवरदिगारा इस बंदे के हक में मेरी सिफारिश कबूल फरमा ले और इस बंदे की खताओं को माफ फरमा दे। रब्बुल आलमीन का कलाम रब्बुल आलमीन से सिफारिश करे तो क्यों ना मकबूल हो। खुश नसीब हैं वो लोग, सआदतमंद हैं वो लोग जो इस माह रमजान के रोजों का एहतमाम करके, इस माह रमजान में तिलावत का एहतमाम करके अपने लिए सामान सिफारिश इस दुनिया से जाने से पहले तैयार करके ले जाएं। और इस महीने की रातें, अल्लाहु अकबर, इस महीने की जो रातें हैं 29 रातें हो 30 रातें हो, इन 29 और 30 रातों के हवाले से प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतनी अजीम खुशखबरी सुनाई, फरमाया कि माह रमजान की हर रात नारे जहन्नम से आजादी की रात है, मां नारे जहन्नम से आजादी की रात है। वलिल्लाहि उतक़ा मिनन नार वज़ालिका फी कुल्ली लैला, के माह रमजान में अल्लाह के बेशुमार बंदे हैं जो नारे जहन्नम से आजाद किए जाते हैं, और ये आजादी कब? फी कुल्ली लैला, रमजान की हर रात में। रमजान शुरू होने से पहले जिन लोगों के नाम जहन्नमियों की फहरिस्त में थे, रमजान क्या शुरू हुआ कि अल्लाहु अकबर जहन्नमियों की फहरिस्त से उनके नाम निकाल दिए गए और जन्नतियों की फहरिस्त में उनके नाम ला लिए गए। और यहां गौर करने की बात है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नारे जहन्नम से आजादी के हवाले से जो रात का तज़किरा फरमाया, रात का तज़किरा फरमाया है कि नारे जहन्नम से आज़ादी रमज़ान की रातों में होती है, इससे माह रमज़ान की रातों में जाकर इबादत करने की फजीलत मालूम होती है कि माह रमज़ान की रातों का क़ियाम, माह रमज़ान की रातों की तरावी, माह रमज़ान की रातों की तहज्जुद, माह रमज़ान की रातों की तिलावत, माह रमज़ान की रातों का ज़िक्र, माह रमज़ान की रातों की दुआएँ, माह रमज़ान की रातों की गिरियावज़ारी, माह रमज़ान की रातों के सदका व खैरात, माह रमज़ान की रातों में जो भी इबादतें हम करते हैं, ये इबादतें हमें नारे जहन्नम से आज़ादी का परवाना नसीब करती हैं। हजरात, रमज़ान का महीना ये तरबियत का महीना है, ये तरबियत के लिए आता है, हर शख्स की तरबियत, हर मोमिन की तरबियत। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस महीने में इतनी इबादतें रखी हैं, इन सारी इबादतों का मकसद मोमिन की तरबियत करना है। रमज़ान के मेरे रोज़ों की इबादत, रमज़ान में क़ियामुल लैल की इबादत, रमज़ान में तिलावत की इबादत, रमज़ान में दुआ की इबादत, रमज़ान में ज़िक्र अज़कार की इबादत, रमज़ान में सदक़ा व खैरात की इबादत, रमज़ान में शबे क़दर की इबादत, रमज़ान में एतिकाफ़ की इबादत, रमज़ान में आखिरी अशरे की इबादत, कितनी इबादतें अल्लाह ने इस एक महीने में रखी हैं। और इन तमाम इबादतों का मकसद कि इन इबादतों के ज़रिए से मोमिन की तरबियत करना मकसूद है, और उसी तरबियत के सबक को एक लफ्ज़ तक़वे से ताबीर करते हुए अल्लाह ने कहा कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून। ऐ लोगों, तुम पर वैसे ही रोज़े फ़र्ज़ कर दिए गए जैसे अगले लोग
लोगों पर फर्ज कर दिए गए थे, लअल्लकुम तत्तकून। रोजे का हासिल क्या है, रोजे का सबक क्या है, रोजा क्या देता है हमें, लअल्लकुम तत्तकून। रोजा तकवे का सबक हम सबको, आप सबको पढ़ाता है। हजरात, इंसान के अंदर एक बहुत बड़ी कमजोरी है जिसे शहवत परस्ती कहा जाता है। दो किस्म की शहवतें हैं जो इंसान को हैवान बना देती हैं, एक है शहवतुल बतन, पेट की शहवत, और एक है शहवतुल फर्ज, जिंसी शहवत। ये दो शहवतें हैं जो इंसान को दरिंदा बना देती हैं, हैवान बना देती हैं। शहवतुल बतन में जब मुब्तला होता है, पेट की शहवत में जब मुब्तला होता है, हलालो हराम की तमीज इंसान खो देता है, जायज़ व नाजायज की तमीज इंसान खो देता है, दूसरों का माल हड़प करता है पेट की शहवत को बुझाने के लिए। और दूसरी तरफ जिंसी शहवत है जो इंसान को नऊज़ुबिल्लाह जिनाकारी पे आमादा करती है, बुराइयों पे आमादा करती है, हम जिंस परस्ती पे आमादा करती है। रमजान के रोजे इन दोनों किस्म की शहवत को लगाम देते हैं, रमजान के रोजे इन दोनों किस्म की शहवत को कुचला करते हैं। प्यारे नबी ने फरमाया, मा मल अब्नु आदम विआन शर्रम बिन बतनिही, इब्ने आदम ने अपने पेट से बुरा कोई और बर्तन नहीं भरा है। बिहस्ब इब्ने आदम लुकैमातुन युकिमन सुलबहु, इब्ने आदम के लिए चंद लुकमे काफी हैं जो उसकी कमर को दुरुस्त रख सकें, जो उसे उसकी कमर को ठीक रख सकें। मतलब यह है कि भूखा रहना इंसान की तरबियत में बहुत मुमिद और मुआविन साबित होता है। माह रमजान की भूख, रोजे की हालत की भूख और प्यास, हमारी और आपकी ये रूहानी तरबियत इससे होती है। और एक है शहवतुल फर्ज, जिंसी शहवत। रोजा इंसान की इस जिंसी शहवत को भी कंट्रोल करता है। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नौजवानों से मुखातब होकर फरमाया था, या माशर शबाब, या माशर शबाब, मन इस्तता मिनकुम अलबाअत फलयतज़व्वज फइन्नहु अगद्दु लिलबसर वअहसनु लिलफर्ज वमन लम यस्ततअ फअलैहि बिस्सौम फइन्नहु लहु विजा। आपने कहा, ए नौजवानों, में से जिसके अंदर भी शादी करने की सकत है, इस्तेतात है, ताकत है, उसे शादी कर लेना चाहिए, जल्दी कर लेना चाहिए। वमन लम यस्ततअ, और अगर किसी के पास शादी करने की माली इस्तेतात नहीं है, बीवी को महर देने की ताकत नहीं है, बीवी को खिलाने पिलाने की ताकत नहीं है, माली इस्तेतात नहीं है, तो क्या करे, फअलैहि बिस्सौम, उसको चाहिए कि वो ज्यादा से ज्यादा नफिल रोजों का एहतमाम करें। फइन्नहु लहु विजा, इसलिए कि रोजा क्या करेगा, उसकी ख्वाहिशात को कुचल देगा, उसकी ख्वाहिशात को कंट्रोल में रखेगा। पता चला कि रोजे की इबादत इंसान को, मुझे और आपको शहवत परस्त बनने से बचाती है, और रोजे की इबादत हमारी हर किस्म की शहवत को कुचल के रखा करती है। हजरात, माह रमजान इसलिए आता है, वो हमें ये सिखाने के लिए आता है, वो हमें ये बताने के लिए आता है कि साल के बकिया 11 महीने कैसे गुजारने चाहिए। एक महीने में हमें तरबियत दी जाती है, इस बात की तरबियत दी जाती है बकिया साल के 11 महीने कैसे गुजारने चाहिए। ये तरबियत माह रमजान में मिलती है। रमजान के एहतराम में हम झूठ नहीं बोला करते, रमजान के एहतराम में हम गलत नजर नहीं देखा करते, रमजान के एहतराम में हम किसी को धोखा नहीं दिया करते, रमजान के एहतराम में हम गाना बजाना नहीं सुना करते, रमजान के एहतराम में हम बेईमानी नहीं किया करते, रमजान के एहतराम में हम जुल्म जोर से बाज रहते हैं। अलगर्ज, माह रमजान का एहसास, रोजे का एहसास, रमजान की मुबारक सातों और घड़ियों का एहसास मुझे और आपको इसके दिनों में भी, इसकी रातों में भी गुनाहों से यह एहसास बचाए रखता है। तो शरीयत यह कहती है कि जिंदगी को भी एक रोजा समझकर, जैसे तुमने माह रमजान को एक पाबंदी के साथ गुजारा है, जिंदगी भी एक रोजा है।
जिंदगी भी एक रोजा है, वही पाबंदी साल के बकिया 11 महीनों में कर लेना, अल्लाह रब्बुल इज्जत के पास सुरखुरू हो जाओगे। लिस्साइमि फरहतान, लिस्साइमि फरहतान, फरहतुन इंद फित्रही व फरहतुन इंद लिकाई रब्बी। प्यारे नबी ने फरमाया रोजेदार के लिए दो दो मसर्रतें हैं, रोजेदार के लिए दो दो खुशियां हैं। पहली खुशी इफ्तार के वक्त और दूसरी खुशी अल्लाह से मुलाकात के वक्त। इफ्तार के वक्त जब हम भूख और प्यास के आलम में दस्तरखान पर अनवा व अकसाम की नेमतें सजाए बैठते हैं, एक अजीब रूहानी मसर्रत का एहसास हमें होता है, एक अजीब रूहानी खुशी का एहसास हमें होता है। प्यारे नबी फरमा रहे हैं इस खुशी को आप तशबीह दे रहे हैं उस खुशी से जो खुशी के रोजेदार को रब्बुल आलमीन से मुलाकात के वक्त नसीब होती है। ये जो मुनासबत आपने निकाली दो खुशियों की मुनासबत, इफ्तार के वक्त की खुशी और अल्लाह से मुलाकात के वक्त की खुशी, इसमें गोया ये नुक्ता मुजमर है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये पैगाम देना चाहते हैं कि जिंदगी भी एक रोजा है, इफ्तार के वक्त इफ्तार की वजह से खुशी हो रही है और मौत के वक्त इसलिए खुशी हो रही है कि जिंदगी के रोजे से इफ्तार करने जा रहे हो, जिंदगी के रोजे से इफ्तार करने जा रहे हो, जन्नतुल फिरदौस की नेमतें और जन्नतुल फिरदौस के दस्तरखान पर इफ्तार करने जा रहे हो। तो नुज़ुलम मिन गफूरिर रहीम, अल्लाह जो गफूरुर रहीम है वो अपने बंदों के लिए ये सब सामान मेहमान नवाजी उसने जन्नतुल फिरदौस की शक्ल में कर रखा है। हजरात जरूरत है अज़्म की, इरादे की, अल्लाह की मदद, अल्लाह की नुसरत, अल्लाह की ताईद उस वक्त शामिल होती है जब हम इरादा करें। मेरा इरादा ही नहीं है, माह रमज़ान की कदर करने का कोई इरादा ही नहीं है, माह रमज़ान में खुद को संवारने की कोई प्लानिंग ही नहीं है, माह रमज़ान में नेक बनने की सोच ही नहीं है, तो अल्लाह की मदद भी हमारे शामिल हाल न होगी। इरादा चाहिए, इरादा कीजिए, अज़्म कीजिए कि नेक बनेंगे, इस रमजान में इबादतें करेंगे, खुद को बनाएंगे, संवारेंगे। और खास तौर पर हम में से हर शख्स इस हैसियत से, इस नाहिये से कि हमारे अंदर जो कमियां हैं, कमजोरियां हैं, कोताहियां हैं, हम सब बशर हैं, हम सब बशर हैं, हम सब इंसान हैं, हमारे अंदर बहुत सारी कमजोरियां हैं। आपकी कमजोरी आप बेहतर जानते हैं, मेरी कमजोरी मैं बेहतर जानता हूं, फलां की कमजोरी फलां बेहतर जानता है। हर कोई अपनी जगह इरादा करे अपने और अपने रब से, अपने और रब के दरमियान एक वादा करें, आदो पैमान करें कि परवरदिगारा ये जो कमी मेरे अंदर है, ये जो कमजोरी मेरे अंदर है, ये जो गुनाह मेरे अंदर है, मैं खुद को बदलना चाहता हूं, मुझे तौफीक दे दे, मुझे मेरी मदद फरमा, तेरी ताईद, तेरी नुसरत और तेरी ताईद से मैं फला फला कमजोरियों से खुद को बचाकर संवारना चाहता हूं, बनाना चाहता हूं, निखारना चाहता हूं। अज़्म होगा, इरादा होगा तो रब्बुल आलमीन की मदद भी जरूर शामिल हाल होगी और नेकियां आसान हो जाएंगी, गुनाह मुश्किल हो जाएंगे। किन के लिए? जिनके साथ अल्लाह रब्बुल आलमीन की नुसरत होती है और ताईद होती है। और हजरत आखिरी बात जिसे बताकर मैं अपनी गुफ्तगू को खत्म करता हूं, रमजान आ रहा है, रमजान की नाकदरी से बचें, रमजान की नाकदरी से बचें, किसी भी तरह से अपने किसी भी अमल से, अपनी किसी भी गफलत से रमजान की नाकदरी ना करें, इसके दिन की भी नाकदरी ना करें, इसकी रातों की भी नाकदरी ना करें, रमजान के लम्हे लम्हे की कदर करें। जो माह रमजान की कदर करेंगे वही खुश नसीब होंगे, सआदतमंद होंगे, और जो नाकदरी करेंगे तो फिर वही बद्दुआ, जिस बद्दुआ जो बद्दुआ के फरिश्तों के सरदार ने की और जिस बद्दुआ पे के अंबिया के सरदार ने आमीन कही, कि कहा आमीन कहा प्यारे नबी ने जिब्रील अमीन की इस दुआ पर कि नामुराद हो वो शख्स, नाकाम हो वो शख्स, नाकाम हो वो शख्स कि जो रमजान को पाए और अपनी बख्शिश न करवा ले। फरिश्तों के सरदार ने ये दुआ की
और अंबिया के सरदार ने इस दुआ पर आमीन कही है। जाहिर बात है जो भी इस माह मुबारक की नाकदरी करेंगे वो इस वईद की इज्जत पे आएंगे। रब्बुल इज्जत से हम दुआ करते हैं कि रब्बुल इज्जत माह रमजान तक हमें पहुंचाए और अल्लाह इस माह मुबारक को मेरे लिए आपके लिए अपनी जिंदगी का एक इनकलाबी महीना बना दे। रब्बुल इज्जत माह रमजान की किसी भी किस्म की नाकदरी से मेरी और आपकी हिफाजत फरमाए। अल्लाहुम्मा आमीन। हजरात खुतबे के इख्तिताम पर अल्हम्दुलिल्लाह हमारी ये मस्जिद छोटी चार मीनार की नई इमारत के इस मरकजी मुसल्ले में आज हमने अपना पहला खुतबा पहला जुमा आज अदा किया है। इस मौके पर हम सबसे पहले अल्लाह रब्बुल इज्जत का शुक्र अदा करते हैं, उसी की तौफीक उसी की ताईद उसी की नुसरत उसी के फजल से ये मुमकिन हो सका। उसके बाद हम सब का फर्ज बनता है वो मोहसिनीन वाले खैर हजरात के जिन्होंने अल्लाह के इस घर को अल्लाह के दिए हुए फजल से और अल्लाह की तौफीक से खड़ा किया उनके हक में भी हम दुआ करते हैं कि परवरदिगार आलम उनकी इस अजीम नेकी को उनके इस अजीम अमल को कबूल फरमा ले, अल्लाह उनसे राजी हो जाए और इस अजीम अमल को इस अजीम नेकी को उनके वालिदैन उनके सारे खानदान की जानिब से अल्लाह सदक़े जारिया बनाए। सिर्फ उन्हें नहीं ये मस्जिद की ये जगह हमारे जिन बुजुर्गों ने 100 साल पहले वक्फ की दूर की सोच लेकर हमारे जिन जिन बुजुर्गों ने भी इस मस्जिद को के लिए या किसी भी मस्जिद के लिए इस तरह से शहरों में जगह दी और आज वो अपनी कब्रों में आराम कर रहे हैं, अल्लाह उन सब की कब्रों को नूर से मामूर फरमा दे। यही नेकियां हैं जो काम आती हैं, वरना दुनिया दुनिया के खजाने तो फानी हैं। अल माल वल बनून ज़ीनतुल हयातिद दुनिया वल बाकियातुस सालिहात खैरुन इंदा रब्बिका सवाबा व खैरुन अमल। रब्बुल इज्जत हम सबको आप सबको दुनिया से जाने से पहले तोशे आखिरत का सामान करने और तोशे आखिरत साथ ले जाने की सआदत नसीब फरमाए। अल्लाहुम्मा आमीन। बारक अल्लाह लना व लकुम फिल कुरान अल अज़ीम व नफ़अना व इय्याकुम बिमा फीही मिन अल आयाति व ज़िक्रिल हकीम इन्नहु तआला जवादुन करीम मलिकुम बर्रुर रऊफुर रहीम रब्बुन हलीम।